आज आप लोगों को पता होना चाहिए कि सन फार्मा का जो शेयर है वो +33 पॉइंट से आगे चल रहा है। मतलब कि 809 पे हाई पे ट्रेड कर रहा है और लो बनाया था 771 का। +33 पॉइंट से आगे अभी ट्रेडिंग कर रहा है +31 पे, 4% से अबव है। आपको पीछे हैरानी होगी कि इसके पीछे ऊपर जाने का कारण क्या है। यहाँ पे मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए सन फार्मा गेन 4% इन 2 days आफ्टर लॉन्चिंग सिरप। एक कफ का सिरप लॉन्च किया गया था जो कि वो 6 ईयर वो बच्चे के लिए है। 6 साल के एबव, जो 6 ईयर से एबव जो बच्चे हैं उनके लिए है। देखिए सिरप द फर्स्ट प्रिस्क्रिप्शन कफ सिरप इन इंडिया विच गिव्स रिलीफ फॉर अप टू 12 आवर इन मैन्युफैक्चर यूजिंग Polystrix technology for sustained release of the drugs. Syrup is approved for patient age group 6 years and above. जो 6 साल का है या 6 से ऊपर है उसके लिए अप्रूव कर दिया गया। जो सिरप है वो अप्रूव हो चुका है। ये मतलब लॉन्च हो गया है, ये मार्केट में अप्रूव हो गया है। ये मतलब सेल हो सकता है। मतलब इनके साइड से ये लॉन्च किए थे और मार्केट में एक्सेप्ट हो गया, अप्रूव हो गया। उसी के कारण सन फार्मा 4% का गेन हुआ है इन 2 दिन में जब ये लॉन्च किए थे सिरप को। इसी के कारण देखिए ये आज का अपडेट है। 52 का हाई था 804, जो कि अभी 809 पे है। ICICI सिक्योरिटी के द्वारा भी यहाँ पे रेटिंग किया गया था 898 का। आप लोग भी देख सकते हैं यहाँ पे 12:10 कुछ देर पहले का अपडेट है।